रात को नींद आने से कुछ टाइम पहले हमें जम्हाई क्यों आने लगती है? ये आदत है या साइंस? असल में जम्हाई लेना सिर्फ थकान का सिग्नल नहीं है, हमारा दिमाग पूरे दिन इंफॉर्मेशन प्रोसेस करता है, तो न्यूरॉन्स लगातार एक्टिव रहते हैं। इस एक्टिविटी से हमारा दिमाग का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाता है। जम्हाई लेने पर गहरी सांस के साथ ठंडी हवा अंदर जाती है, जिससे ब्रेन का ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है और उसका टेम्परेचर थोड़ा बैलेंस हो जाता है। ये कूलिंग सिस्टम दिमाग को हाई अलर्ट स्टेज से निकालकर रिलैक्स मूड में शिफ्ट कर देता है। जम्हाई के साथ मसल्स और लंग्स स्ट्रेच होकर ज्यादा ऑक्सीजन अंदर खींचते हैं, जिससे ब्रेन को फ्रेश एनर्जी मिलती है। बॉडी धीरे धीरे स्लीपिंग मूड में प्रिपेयर होने लगती है। तो अगली बार नींद से पहले जम्हाई आए तो समझ लेना कि आपका दिमाग खुद को कूलिंग डाउन करके नींद के लिए तैयार कर रहा है। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।